वेलकम बैक टू द मारुति मोबाइल। तो कैसे हैं आप लोग। जो फोन आईफोन 14 प्रो हम दे रहे थे पहले 51,000 रुपए में, अब मिलने वाला है मात्र आपको 45,999 रुपए में। क्वांटिटी आप देख सकते हैं बहुत सारी होने वाली है। उसी के अलावा फोन की क्वालिटी ऐसा नहीं है कि प्राइस ड्रॉप होने के कारण क्वालिटी कम कर दी, क्वालिटी वो की वही रहने वाली है, शानदार क्वालिटी रहने वाली है। शायद ही निम्बाड़ा में कोई ऐसी क्वालिटी देगा। आईफोन 14 प्रो बिल्कुल ब्रांड न्यू सील पैक यूनिट्स मिलने वाली है। बात करेंगे प्राइस की मात्र 45,999 रुपए। कहां पर मिलेगा? सिर्फ मारुति मोबाइल पर मिलेगा। तो जल्दी आओ, जल्दी ले जाओ। सारा ही कलर गोल्ड और सिल्वर मिलने वाला है। ऐसी डील, ऐसा प्राइस कोई नहीं देगा, किसी का बाप नहीं देगा, मारुति मोबाइल देगा। जल्दी आओ, जल्दी ले जाओ। वेलकम।